الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت إلى آخر الآية وقال عز من قائل لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس ومن يفعل ذلك منهم ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن الله لا يقبل من العمل إلا ما كان خالصا وابتغي به وجه الله وقال الزمن قال النبي صلى الله عليه وسلم إن الله طيب لا يقبل إلا طيبا إلى آخر الآيات والأحاديث برادران اسلام دینی ملی بھائیوں قربان دوستوں احباب اور بزرگوں قابل احترام ماں اور بہنوں عزیز بچوں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں اور آپ کو پیدا فرمایا ہماری اور آپ کی پیدائش کا ہماری تخلیق کا اس دنیا میں بقا کرنے کا جو مقصد بتلایا وہ عبادت ہے بندگی ہے یہ عبادت اور بندگی ہماری زندگی کا مقصد ہے لیکن عبادت و بندگی اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہو اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا مقصود ہو اللہ عز و جل کی خوشنودی مقصود ہو کسی بھی طرح سے کوئی بھی کچھ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی اس بندگی کے عمل میں شریک نہ ہو نہ کیا جائے فَمَنْ كَانَ يَرْجُو لِقَاءَ رَبِّهِ فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَتِ رَبِّهِ أَحَدًا اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت کریمہ میں دو باتوں کو خاص طور پر بیان فرمایا ہے ایک تو یہ کہ تم میں سے جسے اللہ تبارک و تعالیٰ سے ملاقات کی امید ہے اپنے رب سے ملاقات کی امید ہے اسے چاہیے کہ وہ نیک عمل کرے عمل صالح کرے یعنی ایسا عمل کرے جو اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی ہوئی سنت آپ کے بتائے ہوئے طریقے آپ کے قول آپ کے فعل آپ کے عمل آپ کی تقریر آپ کی فقہ آپ کی فتاوے آپ کے فیصلوں کے مطابق ہو ان اصولوں کے مطابق ہو اور اللہ تبارک و تعالی کے ساتھ کسی کو بھی شریک نہ ٹھہرائے عمل اللہ تبارک و تعالی کے لیے ہو اور نیک عمل ہو صالح عمل ہو اللہ تبارک و تعالی کے لیے عمل کا مطلب یہ ہے کہ اس میں کسی بھی طرح کی شراکت نہ ہو نہ ریا ہو نہ دکھاوا ہو نہ سمات ہو نہ دنیاوی شہرت ہو نہ نام نمود ہو نہ پبلسٹی ہو نہ کسی بھی دنیاوی کسی بھی اخروی عمل سے آخرت کے عمل سے جس کا مقصد اللہ تبارک و تعالیٰ کو راضی کرنا ہوتا ہے اس عمل سے دنیا کی کوئی غرض و غایت دنیا کا کوئی ہدف دنیا کا کوئی معمولی سا معمولی ادنا سے ادنا معنی بھی مقصد بھی اس کے اندر شامل نہ ہو دونوں شرطیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام کے اندر اکٹھا بیان کی گئی عمل صالح ہو یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور آپ کی تعلیمات کے مطابق آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے قول عمل کے مطابق ہو اور اس کے کرنے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا اللہ تبارک و تعالیٰ کی خوشنودی کی سوا کوئی چیز موجود نہ ہو اس مقصد کے لیے ہمیں اور آپ کو پیدا کیا گیا ہے وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ نہیں فرمایا صرف اور صرف کہ میں نے جن اور انس کو اپنی عبادت میں نے جن اور انس کو اس لیے پیدا کیا ہے تاکہ وہ عبادت کریں کس کی عبادت کریں عبادت ان کی کس کے لیے ہو اس لیے آیت کریمہ میں لیا بدونا نہیں ہے بلکہ لیا بدونی ہے اس لیے کہ لیا بدونا وہ بھی نہیں سکتا صحیح معنوں میں لیکن اس کا معنی یہ ہوگا کہ تاکہ وہ عبادت کریں جس کی چاہیں جیسے چاہیں جس کی رضامندی چاہیں جس کو خوش کرنا چاہیں جس کی طرف سے تعریف چاہیں مدحو ثنا چاہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے علاوہ جسے بھی جیسے بھی شامل کرنا چاہیں لیکن لیا بدونی کا مطلب یہ ہے کہ تاکہ یہ صرف اور صرف میرے لیے عبادت کریں قرآن کریم کی آیات میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث میں
हम और आपको ऐसी बेशुमार दलीलें, बहुत सारे नुसूस मिलेंगे जिसमें अमल के साथ, नेकी के साथ लिल्लाह की शर्त लगी हुई है, लिल्लाहियत की शर्त। यह शर्त हमसे इस बात का मुतालबा करती है कि अल्लाह की बंदो, मुसलमानों, अल्लाह तबारक व तआला की इबादत करने का जज्बा रखने वालों, अल्लाह तबारक व तआला पर ईमान रखने वालों और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत और रिसालत की शहादत और गवाही देने वालों, इबादत तुम्हारी जो हो उसमें सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की रिजा और अल्लाह की खुशनुदी मकसूद हो। इखलास की तारीफ जो है ना, इखलास की डिफिनेशन जो है, उलमा ने बहुत सारे अंदाज से की है। मैं एक दो बातें आपके सामने जिक्र करूं, इससे अंदाजा लगेगा कि इखलास के सिलसिले में हमारे असलाफ ने, उम्मत के उलमा ने, किबार ने किस तरह से इसकी बारीकी को समझा है। मिसाल के तौर पर इखलास की तारीफ में एक बात बाज सलफ ने यह कही है कि इखलास क्या है। इखलास कहते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला के लिए इताअत का जो भी काम किया जाए वो गैर की मिलावट से पाक हो, शवाइबिल गैर, दूसरों की मिलावट से, कोई गैर उसके अंदर ना मिला हो। कोई भी इताअत का काम, नेकी का काम, खैर का काम, अल्लाह की रिजा का काम, और जाहिर की इताअत और खैर का काम, नेकी का काम उसी वक्त हो सकता है जब वो नबी करीम मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोर्स से हम तक पहुंचा हो। तो कोई भी इताअत का काम, खैर का काम, नेकी का काम जब इंसान करे तो उसमें किसी गैर की मिलावट ना हो। वो गैर जानदार भी हो सकता है, वो गैर बेजान भी हो सकता है। जानदार का मतलब यह है किसी को दिखाने के लिए, किसी को सुनाने के लिए, किसी की तरफ से तारीफ और सताइश हासिल करने के लिए, या कोई दुनियावी मकसद हासिल करने के लिए, कोई दुनियावी गर्ज गायत हासिल करने के लिए, दुनिया तलबी के लिए इंसान नेक अमल करे, ये सारी चीजें उसके अंदर शामिल हो सकती है। तो इन तमाम शवाइब से अल्लाह तबारक व तआला की इताअत का वो काम पार कर दिया गया। एक तारीफ इखलास की यह की गई कि इताअत के अंदर बंदे का कस्द जो है, कस्द और इरादा सिर्फ और सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला हो। बंदे का कस्द इताअत के अंदर सिर्फ और सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला हो, यानी इताअत और नेकी के काम में मुराद, मकसूद, चाहत, ख्वाहिश सारी इस सारी अल्लाह तबारक व तआला हो, अल्लाह के सिवा कोई ना हो। इस अंदाज से इखलास की तारीफ की गई। इखलास की तारीफ में यह बात भी कही गई, बात सलफ ने यहां तक इस अंदाज से भी तारीफ की कि इखलास उस चीज को कहते हैं जिसमें अमल का जाहिर और बातिन एक जैसा हो, कोई फर्क ना हो। जो जाहिर में है वही बातिन में है। हम इबादत करते हैं, नमाज, रोजे, हज, जकात, सदकात, खैरात करते हैं, हम जो जाहिर में करते हैं वो जाहिर और अंदर का बातिन जो दिल के अंदर है इसमें कोई फर्क नहीं होना चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि हम जाहिर जो कर रहे हैं वो किसी और के लिए कर रहे हैं, बातिन में कोई और छुपा हुआ है। लोगों को दिखा रहे हैं कि नमाज अल्लाह तबारक व तआला के लिए पढ़ रहे हैं लेकिन दिल के अंदर कुछ और है। फला देखेगा तो खुश होगा, फला देखेगा तो कहेगा कि हाँ फला तो बड़ा नमाजी है। अब वालिद साहब देखेंगे, उस्ताद देखेगा, साथी देखेगा, कारोबारी देखेंगे, पड़ोसी देखेंगे तो कहेंगे कि बड़ा नेक आदमी, बड़ा अच्छा आदमी है, मुझे देख करके मुझे फला फला चीजें, फला फला मकासिद हासिल होंगे। तो बंदे का जो जाहिर है वो मेरे भाइयों बातिन के मुताबिक होना चाहिए, बातिन और जाहिर में फर्क नहीं होना चाहिए। इस तरह से भी इखलास की तारीफ की गई। खुलासे कलाम यह है कि जो भी अमल इंसान अल्लाह तबारक व तआला के लिए करने का दावेदार है उस अमल में हकीकत में किसी भी तरह की शराकत ना हो, किसी भी तरह की साझेदारी ना हो, और ज्यादा, पूरा, कम, किसी भी तरीके से, ऐसा भी नहीं हो सकता है मेरे भाइयों कि आधा आधा कर लिया जाए। एक आदमी मिसाल के तौर पर नमाज पढ़े, नमाज पढ़ने से उसकी नीयत ये हो कि अल्लाह तबारक व तआला को राजी कर रहा है, अल्लाह की बंदगी कर रहा है, लेकिन साथ साथ में कुछ और चीज भी उसके साथ शामिल हो, रियाकारी भी शामिल हो, दिखावा भी शामिल हो, ऐसी सूरत में भी बंदे का अमल अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में कबूल नहीं होगा। अल्लाह तबारक व तआला पाक है, पाक ही कबूल फरमाता है। अल्लाह पाकीजा है, अल्लाह तबारक व तआला की जात खालिस है, एक है, कोई भी मिलावट अल्लाह तबारक व तआला की जात में जब नहीं है तो कोई भी अमल अल्लाह तबारक व तआला मिलावट का कबूल नहीं फरमाता है। अल्लाह तबारक व तआला पाक है, पाक ही कबूल फरमाता है। पाक का मतलब यह है कि बिला शराकत गैर, किसी और की साझेदारी, किसी शख्स की, किसी इंसान की, किसी गैर इंसान की कोई भी गरज उगाए तो उसके अंदर शामिल ना हो, ऐसा अमल भी अल्लाह तबारक व तआला कबूल फरमाता है। नसाई वगैरह की सही रिवायत में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक हदीस मरवी है, हजरत अबू उमामा बाहिरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इरशाद फरमाते हैं, कहते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में एक आदमी आया
एक शख्स आया और उसने आकर के अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया। उसने कहा अल्लाह के नबी अर्रजुलु यग्ज़ू या अर्रजुलु युकातिलु यल्तमिसुल अज्रा वज़िक्रा। ए अल्लाह के नबी सवाल है आपसे, पूछना चाहता हूं वो ये है, एक शख्स है जो मैदान जिहाद में मैदान कारजार में उतरता है ताकि अल्लाह तबारक व तआला की तौहीद का कलिमा बुलंद हो, उस जंग में वो शरीक होता है, लेकिन शरीक होने की वजह से लड़ने के पीछे जो उसकी ख्वाहिश है वो इस तरह से है कि वो दो चीजें चाहता है, यल्तमिसुल अजरा व ज़िक्रा, अल्लाह तबारक व तआला से इसका अजर भी चाहता है, सवाब भी चाहता है, अल्लाह से अजर व सवाब हासिल करने के लिए भी ये काम कर रहा है, और साथ साथ में उसकी नीयत में भी शामिल है कि जिक्र हो, चर्चा हो, पब्लिसिटी हो, लोग कहें कि देखो मैदान जिहाद में उतरा, लड़ाई की, पावर्दी से लड़ा, कुश्तियों के पुश्ते लगा दिए, फला फला कारनामा अंजाम दिया, तो वो नेकी करके अजर भी चाहता है और साथ साथ में जिक्र यानी तज़किरा पब्लिसिटी नाम भी करना चाहता है। मान लो अल्लाह के नबी इसे क्या मिलेगा, अल्लाह के नबी क्या मिलेगा। अच्छा, हम और आप अगर अपनी जिंदगी में अपने आमाल का जायजा लें तो ऐसा कभी कभी अपने साथ होता है कि नहीं होता है, कभी कभी इंसान नेक काम करने के लिए आता है लेकिन कोई ना कोई चीज शामिल हो जाती है, शरीक हो जाती है उस अमल के अजर व सवाब की नियत के साथ साथ में। मालूम है उसे क्या मिलेगा, अल्लाह के नबी ने फरमाया लैसा लहू शय, उसे कुछ नहीं मिलेगा, कोई अजर नहीं मिलेगा, कोई सवाब नहीं मिलेगा, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला के लिए खालिस है ही नहीं, मिलावट से पाक नहीं है, मिलावट है, अजर के साथ साथ जिक्र भी शामिल है, चर्चा भी चाहता है, पब्लिसिटी भी चाहता है, दिखाना भी चाहता है, सुनाना भी चाहता है, इसलिए उसे कुछ नहीं मिलेगा। मान लो उसे कुछ नहीं मिलेगा, मेरे भाई उसने तीन मरतबा दोहराया वही बात, ऐसा ऐसा है मैदान जिहाद में उतरता है, अजर भी चाहता है, सवाब भी चाहता है, और साथ साथ में तज़किरा भी हो, उसका नाम भी चाहता है, दो बार तीन बार उसने दोहराया, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक ही जवाब दिया लैसा लहू शय, उसे कुछ नहीं मिलेगा, उसका अमल अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में शरफ कबूलियत से हमकिनार ही नहीं होगा, कबूलियत ही नहीं पा सकेगा, तो भला उसे अजर कहां से मिलेगा, सवाब कहां से मिलेगा। उसके बाद जब आपने देखा कि आदमी तीन बार दोहरा दोहरा करके वही सवाल कर रहा है तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने उसूल बता दिया, एक उसूल बताया मेरे लिए, आपके लिए, फलां के, सबके लिए, सारे भाइयों के लिए, सारी बहनों के लिए, तमाम उम्मत के लिए, ये उसूल है, ये कायदा है, और हमें चाहिए कि अपने छोटे से छोटे अमल में, बड़े से बड़े अमल में इस उसूल को, इस कायदे को अपने अपने निगाहों के सामने रखें। अल्लाह के नबी ने फरमाया इन अल्लाह तआला ला यक़बलु मिनल अमल इल्ला मा काना खालिसा वब्तुगिया बिही वज्हुल्लाह, अल्लाह तबारक व तआला सिर्फ वही अमल कबूल फरमाता है, या अल्लाह ताला अमल कोई अमल कबूल नहीं फरमाता है सिवाय उस अमल के जो क्या हो, खालिसन लिल्लाह, जो खालिस प्योर अल्लाह तबारक व तआला के लिए, बगैर मिलावट के, बगैर आमेजिश के, बगैर खल्त मल्त के, बिना किसी शराकत के जो अमल हो वही अल्लाह तबारक व तआला कबूल फरमाता है। वब्तुगिया बिही वज्हु, और उस अमल को करके बंदे की चाहत अल्लाह तबारक व तआला की खुशनूदी हासिल करना हो, अल्लाह की रिजामंदी हासिल करना, उसी अमल को अल्लाह तबारक व तआला कबूल फरमाता है। अब आप सोचिए कि मैदान जिहाद में, मैदान कारजार में इतना बड़ा काम, अल्लाह तबारक व तआला की दीन में मैदान जिहाद में कलवे तौहीद की सरबुलंदी के लिए जिहाद करना कितना बड़ा काम है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कुछ नहीं मिलेगा, कच्चे उसकी कोशिशों से, उसकी कुर्बानियों से अल्लाह की तौहीद का कलमा भी बुलंद हो, लेकिन उसकी चाहत में कहीं ना कहीं तज़किरा हो, पब्लिसिटी हो, चर्चा हो, इसकी मिलावट शामिल है, इस नफ्स की वजह से, इस मिलावट की वजह से अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में उसका मैदान कारजार में शहीद कर दिया जाना भी कबूलियत के लायक नहीं। तो अल्लाह के नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बहुत सारी हदीस हैं मिसाल के तौर पर, तो इखलास बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है, इखलास किसे कहते हैं, इखलास रूह इताअत की रूह है, अमल सालेह की रूह है, अमल जो हम करते हैं जाहिर में जो जिसका वजूद होता है ये तो जिस्म है, लेकिन उसके अंदर रूह होनी चाहिए, रूह का मतलब यह है कि वो अमल जिस नीयत से किया गया हो उस नीयत में कोई शराकत ना हो सिवाय अल्लाह तबारक व तआला की रजा की, कोई चाहत नहीं होनी चाहिए, कोई रजामंदी नहीं, कोई किसी की मिसाल के तौर पर तरफ से चर्चा हो, शोहरत हो, इसकी कोई भी मेरे भाई शराकत नहीं होनी चाहिए। अल्लाह के नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीसों में बहुत सारी बातें, कुछ बातें मैं जिक्र करूंगा। ये जो नीयत का मसला है ना, इखलास नीयत का मसला, हम अमल करें
खालिस अल्लाह के लिए हो, किसी भी तरह की कोई उसके अंदर मिलावट ना हो, कोई चर्चा, शोहरत, नाम, नमो, दुनिया तलबी, कुछ भी ना हो। यह बहुत बड़े चैलेंज का काम है, बहुत बड़े चैलेंज का काम है। आप सोचिए कि हम लोग इस दौर में है ना, 14-15 सदियां गुजर चुकी हैं, उम्मत के हालात दिन ब दिन खराब होते जा रहे हैं, बिगड़ते जा रहे हैं, जिस तरह से ये उम्मत, जैसे जैसे ये उम्मत कयामत के करीब होती जा रही है, हालात तब्दील होते जा रहे हैं। क्यों? इसलिए कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी पेशीन गोई में फरमाया था, मेरे भाइयों, ला यातीकुम यौमुन इल्ला वल्लज़ी बादहु शर्रुम मिन्हु, जो दिन भी तुम्हारे सामने है उसके बाद आने वाला दिन पहले से बदतर होगा। हर आने वाला दिन बुरा होगा, कल वाला और बुरा है आज से, और कल वाला जब आज बन जाएगा तो उसके बाद आने वाला कल उससे बदतर होगा। हालात ऐसे होते जा रहे हैं। आप बताइए, हजरत इमाम सुफियान सौरी रहमतुल्लाह अलैह ने, जो बड़े पाए के इमाम हैं, कुतुबे सित्ता के रावियान में से हैं, इमाम बुखारी, मुस्लिम, दाऊद, नसाई, तिर्मिज़ी सब ने उसे रिवायत किया है, चोटी के इमाम आलिम इमाम सुफियान सौरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, और बड़ी अजीब बात कहते, कहते मा आलजतु शैअन अशद्द अलैय नियती, कहते मैंने अपनी जिंदगी में सबसे ज्यादा मुकाबला जिस चीज से किया हो मेरी नीयत, बहुत अजीब गरीब मसला है मेरी नीयत का, इससे ज्यादा सख्त मुकाबला मेरा किसी और चीज से नहीं हुआ है। मैं चाहता हूं कि खालिस रहे, मिलावट आ जाती है, चाहता हूं कि अल्लाह के लिए हो, कहीं ना कहीं मिलावट का हमला होता है, आलिश का हमला होता है, रियाकारी का हमला होता है, यानी क्यों कोई ऐसी चीज नहीं है मेरी जिंदगी में जिससे सख्त मुकाबला हो नीयत के मुकाबले में। तो नीयत बहुत सख्त है मेरे भाइयों, इसीलिए अल्लाह के नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी हदीसों में और खुद कुरान करीम के अंदर रब्बुल जलाल ने बेशुमार आयतों में इस बात को उम्मत तक, अल्लाह के बंदों, अल्लाह तबारक व तआला ने अपने बंदों तक और अल्लाह के नबी ने अपने हदीसों में अपनी उम्मत तक पहुंचाया। कुरान करीम की बहुत सारी आयतें हैं, अल्लाह तबारक व तआला ने उम्मत को, अपने बंदों को हुक्म दिया है, उम्मत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म दिया है कि इबादत सारी की सारी इखलास के साथ होनी चाहिए, शवाइब से पाक, एकदम प्योर, खालिस अल्लाह तबारक व तआला के लिए। अच्छा, खालिस उस वक्त होगा जब एक जर्रे की भी मिलावट ना हो, तभी खालिस होगा। ये हमारी दुनिया का मेयार है, इंसानों का मेयार है, बंदों का मेयार है, इसीलिए मिलावट का परसेंटेज बता दिया जाता है, कपड़े में मिलावट का परसेंटेज, फला चीज में परसेंटेज मिलावट का बता दिया जाता है। अल्लाह तबारक व तआला के मेयार, अल्लाह तबारक व तआला की बंदगी करने का मेयार कितना आला होना चाहिए, भला वो किसकी इबादत का मोहताज है मेरे भाई? हमारी नमाजों का मोहताज है, हमारे रोजों का मोहताज है, हमारे हज्जो ज़कात सदक़ातो खैरात का मोहताज है, हमारी इबादतों की कोई जरूरत नहीं अल्लाह तबारक व तआला की? ये तो हमारी फिक्र होनी चाहिए कि हमें अल्लाह की बंदगी करने के लिए पैदा किया गया, हम अल्लाह तबारक व तआला के गुलाम हैं, बंदे हैं, अल्लाह तबारक व तआला हमारा खालिक व मालिक है, माबूद हकीकी है, तो हमें ऐसी इबादत करनी चाहिए, ऐसी बंदगी करनी चाहिए कि अल्लाह की बारगाह में पूरे तौर पर कबूलियत का दर्जा पा सके, जिसका अजर मिले, सवाब मिले, दुनिया में उसकी नेमतें हासिल हो, उसका सिला मिले, आखिरत में अल्लाह तबारक व तआला जन्नत अता फरमाए। आपको बताऊं, ये मसला भी अच्छी तरह से जान लेना जरूरी है। कभी कभी क्या होता है, हमारी और आपकी कमजोरी ये है भाईसियत इंसान, भाईसियत बशर, कि हम अपनी इबादतों का बदला दुनिया की जाहिरी नेमतों को, वक्ती नेमतों को चाहते हैं। मिसाल के तौर पर एक आदमी बीमार हो जाए, अब वो आकर के कहे कि भाई मेरी तबीयत बहुत खराब है, या मेरे बच्चे की तबीयत खराब है, ये मसला हो गया है, कोई बड़ी बीमारी आ गई, आप बताइए क्या करना चाहिए? तो अगर कोई कहे आपसे, हमसे कोई कहे कि भाई आप अल्लाह ताला की बंदगी करें, आप कोताही करते हैं, कमियां करते हैं, खलल है आपकी इबादत में, आपकी नमाजों में, तो आपको चाहिए कि अल्लाह ताला की बंदगी करें ताकि अल्लाह तबारक व तआला आपको दुनिया में सेहत और तंदुरुस्ती अता फरमाए, आपको मालदारी अता फरमा दे, आपको दौलत अता फरमाए, आपको हुदा मनसब अता फरमाए, आपको दुनिया के अंदर एक अच्छा मेयार, अच्छे मेयार की जिंदगी गुजारने वाला बना दे। सलफ कहते हैं कि अगर अल्लाह तबारक व तआला की बंदगी के पीछे बंदे का मकसद सिर्फ दुनिया की नेमत हो तो उसे आखिरत में कुछ नहीं मिलेगा, और आखिरत की नेमतें दुनिया के मुकाबले में कितनी बुलंद है अंदाजा नहीं लगाया जा सकता, अंदाजा नहीं कर सकता है बंदा कि अल्लाह तआला की नेमतें आखिरत की कैसी। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम, बल्कि हजरत अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ी अल्लाहु तआला ने कहा था कि जितनी नेमतों का नाम हम दुनिया में सुनते हैं और अल्लाह के कलाम में, अल्लाह के नबी के फरमान में, उन नेमतों का नाम आखिरत में भी बतलाया गया है, तो याद रखो कि आखिरत की उन नेमतों की हकीकत हम नहीं समझ सकते, दुनिया में सिर्फ उसका नाम है।
दुनिया में सिर्फ उसका नाम है, आखिरत की नेमतों की हर हैसियत अलग ही होगी मेरे भाइयों। तो मसला यह पेचीदा है कि अगर हमने अल्लाह की इताअत और बंदगी का बदला सिर्फ दुनियावी नेमतों तक महदूद कर दिया तो हमें दुनियावी नेमतें अल्लाह तबारक व तआला दे देगा, तो इसके बदले में आखिरत में कुछ नहीं देगा। इसीलिए हमें चाहिए कि अल्लाह तबारक व तआला की रिजा, उसकी खुशनूदी और उसकी जन्नत की तड़प तड़प हो, उसकी तलब हो, उसे मांगे उसकी चाहत के साथ, और अल्लाह तबारक व तआला की खुशनूदी के हुजूर की असल नीयत को अपने सामने रख करके इबादत बंदगी के इताअत के काम करें। मेरे भाइयों, अल्लाह के नबी मोहम्मद अल्लाह कुरान करीम अल्लाह तबारक व तआला ने अपने नबी को हुक्म देते ही फरमाया, कुल आप इस बात का ऐलान कर दीजिए, क्योंकि आप उस्वा हैं, आप गुदवा हैं, आइडियल है पूरी इंसानियत के, और इखलास का, लिल्लाहियत का मेयार क्या होना चाहिए आप लोगों के सामने बयान कीजिए। आप कह दीजिए कि मेरी नमाज, मेरी कुर्बानी, ये मेरी इबादतें, मेरा जीना, मेरा मरना सब अल्लाह तबारक व तआला के लिए है, अल्लाह तबारक व तआला के लिए है। यानी क्या मतलब, मैं इसे किसी और के लिए नहीं कर सकता। जो भी करना है जिंदगी में, जो कुछ भी करना है, जिस हालत में मरना है, जो भी नमाज, जो भी रोजे, जो भी इबादत, जो भी कुर्बानी है, ये सिर्फ और सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला के लिए। और जब ये नीयत रहे, ये इखलास बन जाए बंदे के अंदर, तो फिर कम और ज्यादा का कोई फर्क नहीं है। आदमी से जो हो सकता है कम तो कम करे, अल्लाह तबारक व तआला के लिए करे, उसे भी वही मकाम हासिल हो जाएगा जो ज्यादा वाले को इखलास के साथ ज्यादा करने के बदले में मिलेगा। क्योंकि फिर मेयार अल्लाह तबारक व तआला का इखलास। मेरे भाई, आज उम्मत के किसी फर्द को अल्लाह तबारक व तआला बड़ी कुशादा दौलत फरमा दे, बहुत खर्च करे अल्लाह तबारक व तआला की राह में, इखलास के साथ खर्च करे, तो उसे अल्लाह तबारक व तआला अजर से नवाजेगा, अपनी खुशनूदी से नवाजेगा, जन्नत से नवाजेगा। लेकिन अगर किसी के पास एक रुपये हो, एक ही रुपया उसकी हैसियत में है, उसकी ताकत है, और उतना ही वो अल्लाह तबारक व तआला की रजा के लिए खर्च कर रहा है, तो उसका भी दर्जा उसी शख्स के बराबर होगा जिसने बहुत ज्यादा अल्लाह तबारक व तआला की राह में खर्च किया है। कम ज्यादा का कोई मेयार बाकी नहीं बचेगा, असल तो क्वालिटी होती है, लिल्लाहियत के साथ काम करने वाला। इसीलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबे किराम को जब मुशरिकीन मुनाफिकीन ताना दिया करते थे, अल्लाह के नबी की तरफ से ऐलान होता, आओ अल्लाह की राह में खर्च करो, अल्लाह की राह में खर्च करो, तो कोई दिरहम ला रहा है, कोई दीनार ला रहा है, कोई कुछ ला रहा है, थैले भर भर के लोग ला रहे हैं जिनको अल्लाह ने नवाजा है। और बाज़ सहाबा जिनके पास ताकत नहीं थी, वो मेहनत करके पसीने निकाल करके, कोई एक किलो गेहूं लेकर के आ रहा है, कोई आधा किलो गेहूं लेकर के आ रहा है, कोई एक सा, कोई एक मुद्द, दो मुद्द लेकर के आ रहा है, मुनाफिकीन हंसते, और ये देखो ये आधा किलो, पाव किलो, एक किलो से क्या होने वाला। वो रोते थे, अल्लाह हमारे पास इतनी ही ताकत है, इससे ज्यादा की हैसियत नहीं है, तो हम कहां से लाएंगे। अल्लाह तबारक व तआला ने उनका दिफा फरमाया कि कम ज्यादा का कोई मेयार नहीं है, इसकी जो हैसियत तो जो इताअत का काम कर सकता है उतना ही करे, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला की रजा के लिए करे, अल्लाह तबारक व तआला उसका सिला उसे दुनिया में आखिरत में अता फरमाएगा। तो इबादत का कोई भी काम, मेरी नमाज, मेरी कुर्बानी, मेरा मरना, मेरा जीना, मरना जीना जो कह दिया गया, बोला बंदी की जिंदगी पूरी की पूरी, पूरी जिंदगी, जिंदगी मुकल्लफ होने से लेकर के जब से उसके ऊपर इस्लामी शरीयत के अहकाम लागू होते हैं, वहां से लेकर के मौत तक जितने भी काम वो कर रहा है, वो अल्लाह तबारक व तआला की रिजा के लिए होना चाहिए। ला शरीका लहु व बिज़ालिका उमिरतु, अल्लाह तबारक व तआला का कोई शरीक नहीं, मुझे इसी बात का हुक्म है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मत के सामने पैगाम पेश कर रहे हैं कि मेरी उम्मत के लोगों, ये तुम्हारे लिए पैगाम है कि तुम्हारी भी नमाज, तुम्हारी भी कुर्बानी, तुम्हारा भी मरना, तुम्हारा भी जीना सब अल्लाह तबारक व तआला के लिए होना चाहिए। मुझे हुक्म है तो तुम्हें भी हुक्म है। और अल्लाह तबारक व तआला ने सूरह बकरा में इरशाद फरमाया, वमा उमिरू इल्ला लियअबुदुल्लाह मुखलिसीन लहुद्दीन हुनफाअ व युकीमुस्सलात व युतुज़्ज़कात व ज़ालिका दीनुल क़य्यिम। अल्लाह तबारक व तआला ने साफ फरमा दिया, लोगों को, बंदों को इसी बात का हुक्म दिया गया है कि वो अल्लाह तबारक व तआला की इबादत करें, मुखलिसीन लहुद्दीन, इबादत अल्लाह के लिए खालिस होनी चाहिए, इबादत अल्लाह तबारक व तआला के लिए खालिस होनी चाहिए। आगे मजीद क्या कहा गया, हुनफा, मुअक्कद किया गया, प्रेशर के साथ समझाया गया कि लिल्लाह का मतलब क्या होता है, हुनफा, सबसे कट करके, सबसे रिश्ता तोड़ करके, सबसे बाइकाट होकर के, एक अल्लाह की तरफ माइल हो करके, एक अल्लाह की तरफ दिल लगा करके, लौ लगा करके, बंदे को चाहिए कि सारी की सारी इबादतें करें। वयुकीमुस्सलात वयुतुज़्ज़का,
इसी नीयत से नमाज कायम करें, इसी के साथ रोजा रखें, इसी के साथ जकात दें। वज़ालिका दीनुल क़य्यिमा, यही ठोस दीन है। कौन सा ठोस दीन? यानी इखलास, खालिस इबादत, जिसकी बुनियाद पर नजात का दारोमदार है, जिस पर निजात मेरे भाई बंदे की निजात मुनहसिर है, मौकूफ है। हम और आप जानते हैं ना, जिसे जिसने अल्लाह तबारक व तआला की खालिस इबादत, खालिस बंदगी की और इसी के साथ दुनिया से चला गया, उसने ऐसा कड़ा अपने हाथ में ले लिया, ऐसा दस्ता अपने हाथ में ले लिया कि अब वो कभी टूट नहीं सकता है, इंसान को जन्नत की राह दिखाएगा। तो बहरहाल मेरे भाइयों, हमारी और आपकी जिंदगी में इखलास का मामला बड़ा खतरनाक है, रियाकारी का मामला बड़ा पेचीदा है, बड़ा पेचीदा है, और यह दाखिल हो जाता है। बहुत संभलने की जरूरत है, बहुत संभलने की जरूरत है मेरे भाई, मेरे बुजुर्गों। मैं दो चार बातें और आपके सामने अर्ज करना चाहता हूं। देखिए, जब इंसान मुखलिस होता है ना, मुखलिस, इखलास की बरकतें, इखलास का समरा, इखलास का नतीजा, एक दो मिसालों से आप समझे और फिर एक दो बातें खासतौर पर रियाकारी के अंजाम के हवाले से। मेरे भाइयों, अल्लाह तबारक व तआला ने इखलास की बरकतें इतनी ज्यादा रखी है ना, एक आदमी अगर मुखलिस है अपनी नीयत के अंदर, अल्लाह की रिजा के सिवा और कुछ नहीं चाहता है, तो अल्लाह तबारक व तआला उसकी नीयत की बुनियाद पर उसे अमल का सवाब दे देता है, उसकी नीयत की बुनियाद पर उसे अमल करने का सवाब देता है। इसकी बहुत सारी मिसालें, मिसाल के तौर पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीसों में, और सब हदीसों के तर्जमे हैं तकरीबन, ताकि बात खत्म हो जाए मुख्तसर। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक बंदा अजान सुनता है, वजू करता है, फयूस बिल्कुल वजू, अच्छी तरह से वजू करता है, और वजू करने के बाद मस्जिद पहुंचता है, मस्जिद पहुंचता है और देखता है कि अन्नास अद सल्लो, लोग नमाज पढ़ चुके हैं। आदमी ने अजान सुनी, उठा, वजू किया, वजू करके मस्जिद पहुंचा और देखा कि नमाज खत्म हो गई। आजकल शायद इस चीज को तस्लीम करना थोड़ा मुश्किल हो, क्योंकि अब तो आदमी घंटे, मिनट, सेकंड को अच्छी तरह से जानता है, कि उस माहौल में अल्लाह के नबी ने फरमाया था जब कोई एग्जैक्ट टाइम टेबल नहीं हुआ करता था। आदमी मस्जिद पहुंचा, देखा कि लोग नमाज पढ़ चुके हैं, अब वो खड़ा होकर के तन्हा नमाज पढ़ने लगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, उसे पूरी नमाज का सवाब मिलेगा, बाजमात नमाज का सवाब मिलेगा, पूरा का पूरा। आज जो 25 दर्जा, 27 दर्जा अल्लाह तबारक व तआला ने देने का वादा फरमाया, पूरा का पूरा उसे अजर मिलेगा। क्यों मिलेगा? जमात के साथ तो नमाज पढ़ा नहीं, पीछे रह गया था, लेकिन इसलिए मिलेगा कि जब उसने अजान सुनी या वक्त उसे पता चल गया नमाज के लिए, जुहर, असर, मगरिब, किसी भी नमाज का, तो उस वक्त वो उठा, अल्लाह के लिए उठा, अल्लाह के लिए उठ करके उसने वजू किया, वजू करके मस्जिद की तरफ चला, उसकी पूरे इस प्रोसेस में उसकी नीयत अल्लाह तबारक व तआला की रिजा थी। अब वो जब पहुंचा मस्जिद में, देखा नमाज पढ़ चुका है, अल्लाह तबारक व तआला उसकी नीयत की बुनियाद पर उसे पूरी इबादत का, पूरी फजीलत के साथ अजर व सवाब अता फरमाएगा। ऐसे ही और भी मिसाल, मिसाल के तौर पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, एक शख्स, एक बंदा जो हमेशा मिसाल के तौर पर पाबंदी के साथ तहज्जुद पढ़ता हो, क़ियामुल लैल करता हो, रात को उठ करके जो अल्लाह ताला उसको तौफीक देता हो वो नमाजें पढ़ता हो, 2, 4, 6 जो भी अल्लाह तबारक तआला तौफीक अता फरमाए, लेकिन वो किसी वजह से उसे सफर पर निकलना पड़े। अब हालत सफर में उसे ऐसे हालात नहीं मैसर आए कि वो रात को उठ करके नमाज पढ़ सके, तहज्जुद पढ़ सके, क़ियामुल लैल कर सके। या मिसाल के तौर पर आदमी डेली नमाज पढ़ता था, क़ियामुल लैल करता था, तहज्जुद पढ़ता था, लेकिन तबीयत खराब हो गई, मरीज हो गया, बीमार हो गया। इज़ा मरीज़ल अब्दु औ साफ़र, बंदा जब मरीज हो जाए या सफर करे, अल्लाह के नबी फरमाते हैं, तो वो डेली वो काम करता था, अल्लाह के लिए करने वाला आदमी था, आज अगर वो सफर की वजह से वो नमाज नहीं पढ़ पा रहा है, मर्ज की वजह से वो नमाज नहीं पढ़ पा रहा है, कुतिबा लहू, उसे वैसे ही लिखा जाएगा जैसे वो डेली नमाज पढ़ा करता था जब वो सफर की हालत में नहीं होता था, बीमारी की हालत में नहीं होता था। ये इखलास की बरकतें हैं, इखलास का समरा है कि अगर लिल्लाह इंसान अमल करने वाला बन जाए तो कभी किसी वजह से नहीं कर सकेगा, तो भी अल्लाह तबारक व तआला उसको अजर व सवाब लिख देगा। ऐसे ही नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो हदीस, आप रिसालतुल्लाह जिहाद के बारे में इरशाद फरमाया कि जो शख्स अल्लाह तबारक व तआला की राह में अल्लाह के कलमे की सरबलंदी के लिए, और आज जो जिहाद के नाम पर दंगे हो रहे हैं, फसाद हो रहे हैं मेरे भाइयों, इसका जिहाद फी सबीलिल्लाह से कोई लेना देना नहीं।
कोई अपनी बाउंड्री संभालने के लिए, कोई अपनी जमात संभालने के लिए, कोई अपना फिरका संभालने के लिए, कोई अपनी धरबंदी के लिए, कोई अपने अपने दुनिया मकासिद के लिए लोगों ने उसको जिहाद का नाम दे रखा। जिहाद बहुत बहुत मेरे भाइयों नादिर करेंसी है, बहुत नादिर। इतना आसान नहीं कि किसी भी चीज को हर लड़ने भिड़ने को जिहाद का नाम कर दिया जाए। अल्लाह के नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक शख्स आया, उसने कहा अल्लाह के नबी इन रजुल युकातिलु रियाअन व इन रजुल युकातिलु शुजाअतन व इन रजुल युकातिलु हमियतन अयुदालिका फी सबीलिल्लाह। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सवाल यह है कि अल्लाह की राह में जिहाद करने के लिए जब मैदान कारजार जमता है उस वक्त एक आदमी इसलिए मैदान जिहाद में हाजिर हो जाता है कि वो दिखाना चाहता है कि बड़ा बहादुर है, बड़ा ताकतवर है, बड़ा जरी है, बड़ा पामर्द है, और इस नियत से वो मैदान कारजार में कूद पड़ता है। ऐसे लोग भी हैं। एक आदमी ऐसा है जो शुजात के लिए मेरे भाइयों अपना नाम करने के लिए मैदान कारजार में उतर जाता है। एक आदमी हमीयत के लिए, किसी कौम का है, किसी कबीले का है, किसी बस्ती का है, उसका नाम रोशन करने के लिए उसकी तरफ से जोश, उसकी तरफ से चर्चा, इस मकसद के लिए मैदान कारजार में उतर जाता है। अयुदाली का फी सबीलिल्लाह। ये बताइए कि इनमें से कौन अल्लाह तबारक व तआला की राह में जिहाद करने वाला है? अल्लाह के लिए मेरी कोई तफसील ले बयान फरमाइए, ये रियाकारी करने वाला ऐसा होगा और हमीयत वाला ऐसा होगा और जुलात वाला ऐसा होगा। आपने कायदा बता दिया, आपने फरमाया मन कातला लितकूना कलिमतुल्लाह हियल उलिया फहुव फी सबीलिल्लाह, जो सिर्फ इसलिए लड़ता हो ताकि अल्लाह की तौहीद का कलिमा पूरी दुनिया के अंदर बुलंद हो जाए, वही अल्लाह तबारक व तआला की राह में लड़ने वाला है। जाओ अपनी अपनी नीयतों को नाप नाप करके देखो, अपनी अपनी चाहतों को, अपनी अपनी भावनाओं को, अपने दिलों में तुमने क्या रखा हुआ है, किसने क्या रखा हुआ, किस लिए लड़ रहा है, जाओ चेक करके देखो इस पैमाने पर। यह अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया। अल्लाह के नबी सब बहरहाल अल्लाह के नबी अपनी हदीस में फरमाते हैं कि जो शख्स अल्लाह की राह में अल्लाह की कलमे की बुलंदी के लिए, अल्लाह की तौहीद की बुलंदी के लिए जिहाद करने की तमन्ना रखता है, ख्वाहिश रखता है कि अल्लाह अगर ऐसी नौबत आ गई कि अल्लाह की राह में अल्लाह की कलमे की बुलंदी के लिए, तौहीद की बुलंदी के लिए मुझे लड़ना पड़ेगा, अपनी जान की बाजी लगानी पड़ेगी, तो मैं उसके लिए हमें वक्त तैयार हूं। अल्लाह के नबी फरमाते हैं अगर उस शख्स को मरने से पहले पहले ऐसे हालात नहीं मिल सके जिसमें वो अल्लाह की राह में जिहाद करे, तो बल्लगहु मनाजिल शुहदा व इन माता अला फिराशिही, अल्लाह के नबी ने फरमाया तो भी अल्लाह तबारक व तआला उसे शहीदों के मकाम पर फाइज करेगा चाहे उसकी मौत अपनी बिस्तर पर हुई हो। कैसे हो सकता है एक आदमी मैदान कारजार उतर करके अपने जान की बाजी लगाता है, अपनी जान हिला कर देता है, यानी उसकी जान चली जाती, खून हो जाता है उसका, उसका माल चला गया, उसकी जान चली गई, वो शहीद हो गया अल्लाह की राह में, इसको भी अल्लाह तबारक व तआला उसी मंजिले पर, उसी दर्जे पर उठाएगा, उसी दर्जे पर पहुंचा देगा जिसने नीयत पक्की की थी, हालात ऐसे नहीं आए और दुनिया से चला गया, मौत हुई तो अपने बिस्तर पर मौत हुई, लेकिन दर्जा उसका कैसा होगा, उसी शहीद की तरह जो अल्लाह की राह में लड़ करके शहीद होता है। तो यह है मेरे भाई इखलास की बरकत। अगर इखलास बंदे के अंदर है तो फिर आप जान लीजिए कि अल्लाह तबारक व तआला के यहां अजर व सवाब की बरखा, अजर व सवाब का अंबार है, और मेहनत करके, मशक्कत करके, कोशिश करके, सर्दी में, गर्मी में, धूप में, पसीने में आदमी बड़ी से बड़ी मेहनत का काम कर रहा हो, बड़े से बड़े माल खर्च कर दे रहा हो, मशक्कत के साथ रोजा रखे, मशक्कत के साथ अपना माल खर्च कर दे, मशक्कत के साथ नमाजें पढ़े, मशक्कत के साथ हज करने के लिए बैतुल्लाह चला जाए, लेकिन अगर नियत खालिस ना हो तो ला यकबलु मिनल अमल इल्ला मा काना खालिसा, अल्लाह कबूल नहीं फरमाता सिवाय उस अमल के जो खालिस बिल्कुल अल्लाह तबारक व तआला के लिए, मेरे भाई, और उसकी नियत अल्लाह तबारक व तआला की रिजा हासिल करना हो। तो यह है मसला। ऐसे ही इखलास की बरकतों में से मेरे भाई खास बहुत बड़ी बरकत, वो बरकत यह है ना कि जब आदमी अमल में मुखलिस होता है, ऐसा भी नमाज है जुमे की नमाज के लिए हम लोग आए हुए हैं, बहुत सारे लोग नहीं आए होंगे अपने कामकाज में, इसमें उसमें, या अपनी मशगूलियत में, या यूं ही वक्त जाये कर रहे होंगे, अगर नहीं आए उनको भारी लगता है, कौन जगह एक घंटा आधा पौना घंटा खुतबे सुनने हैं, फिर नमाज होनी है, पहले से पहुंचना है, और फिर वो बिला वजह बहुत भारी लगता है तबीयत के ऊपर, गिरा लगता है तबीयत के ऊपर। ये इसीलिए गिरा लगता है कि बंदा अल्लाह तबारक व तआला की बंदगी में मुखलिस नहीं होता है।
अगर वाकई मुखलिस हो जाए कि यह काम इसलिए करना है क्योंकि मुझे जन्नत मिलेगी इसके बदले में, मुझे इसके बदले में अल्लाह तबारक व तआला अपनी रिजामंदी हासिल अता फरमाएगा, मुझे इसके बदले में अल्लाह तबारक व तआला दुनिया की सुरखुरी, दुनिया के अंदर जो अमन और सुकून और राहत मिलनी चाहिए वो अल्लाह तबारक व तआला अता फरमाएगा, मुझे इसका सिला दुनिया में आखिरत में भरपूर मिलेगा। अगर यह चीज पैदा हो जाए ना तो जो इबादतें मुश्किल लगती है आसान हो जाएंगी। इबादतें मुश्किल लगती है आसान, क्योंकि आदमी आदमी का यही तो मसला है मेरे भाइयों, यही समझ ले, अगर हम समझ ले कि इबादत के पीछे मकसद क्या है तो ये मुशक्कतें आसान हो जाएंगी। भला हमारे असलाफ कैसे पूरी पूरी रात खड़े रहा करते थे, कई कई पारे एक रकात में खत्म कैसे किया करते थे, उन्हें मशक्कत का एहसास भी नहीं होता, उन्हें जन्नत की नेमतें दिखाई देती थी। इसीलिए इमाम इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह अलैह ने कहा था, इन फिद दुनिया लजन्नत मन लम यदखुल जन्नत दुनिया लम यदखुल जन्नत आखिरा। सुन लो, इस दुनिया में भी एक जन्नत है और जिसे इस दुनिया की जन्नत न मिल सकी उसे आखिरत की जन्नत भी नहीं मिलेगी। क्या मकसद था? यानी एक मुखलिस एक आदमी इलाहियत के साथ अल्लाह तबारक व तआला की बंदगी करता है ना तो उसे इतनी लज्जत मिलती है दुनिया में इबादत करने में, नमाज में लज्जत, रोजे में लज्जत, कुरान की तिलावत में लज्जत, और मेरे भाइयों हज में, जकात में लज्जत, बंदगी में लज्जत मिलती है, उसे मजा आता है, वो इस दुनिया में रहते हुए भी एक रूहानी जन्नत में जिंदगी गुजारता है। और जाहिर है कि जो मुखलिस होकर के दुनियावी जिंदगी में इस इबादत की जन्नत में गुजारेगा वक्त, उसे अल्लाह तबारक व तआला इखलास की बरकतों से जन्नत अता फरमाएगा। तो बहरहाल इबादत का मसला बड़ा खतरनाक है और इखलास इसके बगैर गोया कि बेजान है हमारी इबादत, बेजान है नमाज, बेजान है रोजा, बेजान है हज, बेजान है सकात, बेजान है मेरे भाइयों जिहाद, बेजान है कोई भी अमल साले, कोई भी इताअत का काम, कोई भी नेकी का काम। बहुत ज्यादा जरूरी है, रियाकारी दिखावा बड़ा खतरनाक मसला है। अच्छा, रियाकारी ही नहीं है, रियाकारी का मतलब यह होता है, देखिए इखलास के सामने कई एक अल्फाज आते हैं कुरान में सुन्नत में, कई एक अल्फाज रिया इखलास के मुकाबले में, एक है रिया, रिया मतलब दिखाना, रिया रूयत से यानी दिखाना, एक है सुमात यानी सुनाना, अल्लाह के लिए नहीं बल्कि किसी को दिखाने के लिए कोई काम करना, अल्लाह को राजी करने के लिए नहीं किसी को सुनाने के लिए कोई काम करना, ये तो रिया और सुमात हो गया, जिसको रिया और नमूद कहते हैं हम। उसके अलावा क्या है? आखिरत का अमल, अल्लाह को राजी करने का अमल, अल्लाह की खुशनुदी का अमल आदमी दुनिया तलब करने के लिए अंजाम दे, ये भी इखलास के मुकाबले में है। या मिसाल के तौर पर लोगों की मदहोसना, लोगों की तारीफ हासिल करने की नीयत से कोई नेक काम करे, ये भी इखलास के मुकाबले में है। चर्चा हो जाए, शोहरत हो जाए, हर तरफ लोग जिक्र करें, ये भी क्या है? ये भी इखलास के मुकाबले में है। तो इखलास के मुकाबले में रियाकारी है, इखलास के मुकाबले में नमूद है, इखलास के मुकाबले में दुनिया तलबी है, इखलास के मुकाबले में तारीफ की, सताइश की चाहत है, इखलास के मुकाबले में लोगों की, लोगों के दरमियान नेक नामी और चर्चा, इसकी चाहत होना, ये रियाकारी है, दिखावा है, नामो नमूद। इखलास के मुकाबले में अल्लाह के नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहुत सारी हदीस है, वो हदीस हमारे सामने, आपने फरमाया था, इन अख़्फ़ मा खाफ़ु अलैकुम मिन फितनत अल-मसीह अद-दज्जाल, मुझे एक ऐसी चीज अपनी उम्मत के बारे में खटकती है, मुझे इतना डर लगता है अपनी उम्मत के बारे में कि उतना डर तो मुझे दज्जाल के फितने का भी अपनी उम्मत के बारे में नहीं। साहब ने पूछा, अल्लाह के नबी इतना बड़ा फितना कौन सा? आपने फरमाया रियाकारी का फितना, अश-शिर्कुल खफी, छुपा हुआ शिर्क जो यहां रहता है, छुपा हुआ शिर्क यहां रहता है, दिल में, नियत में, जहन में घूमता रहता है, छुपा हुआ शिर्क है, मुझे इसका बहुत ज्यादा डर है। अल्लाह के नबी के सहाबा को भी समझ में नहीं आया कि अल्लाह के नबी आखिर छुपा हुआ शिर्क है मतलब सही तस्वूर क्या है, जरा सा खोल करके बता देते तो बड़ा आसान हो जाता। अल्लाह के नबी ने फरमाया छुपा हुआ शिर्क का मतलब यह है कि आदमी खड़ा हो, यकूम रजुल युसल्ली फयुज़य्यिनु सलातहु लिमा यरा मिन नज़र रजुल इलैहि, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उसकी मिसाल भी समझो, छुपा हुआ शिर्क कैसे होता है, आदमी खड़ा हो नमाज के लिए खड़ा हो, और नमाज के लिए जब खड़ा हो तो अल्लाह तबारक व तआला के सामने खड़ा हो, अल्लाह की रिजा के लिए खड़ा हो, अल्लाह की खुशनुदी के लिए खड़ा हो, लेकिन नमाज के दौरान उसकी नजर किसी शख्स पर पड़ जाए, फला साहब देख रहे हैं, इमाम साहब देख रहे हैं, चाचा देख रहे हैं, फला बुजुर्ग देख रहे हैं, उन पर नजर पड़ने के बाद अपनी नमाज को संवार कर पढ़ना शुरू कर दे, तरह सब बना ले, हो सकता है उसके पहले कुछ
इधर मतलब नमाज में उतना ज्यादा खुशू के साथ नमाज नहीं पढ़ रहा था, जेब में हाथ डाल रहा था, बालों से खेल रहा था, वगैरह वगैरह बहुत सारी चीजें हमसे आपसे होती रहती है। लेकिन जब नजर पड़ जाए किसी आदमी के ऊपर कि वो देख रहा है, तो उसको देखने की वजह से अपनी नमाज को मुजय्यन कर ले, खूबसूरत बना ले, आरास्ता कर ले। ये छुपा हुआ शिर्क है, बजाहिर शिर्क दिखाई नहीं देता है लेकिन छुपा हुआ, क्योंकि अगर वो नमाज खूबसूरत बना करके पढ़नी थी तो पहले से ही अल्लाह को रिजा, अल्लाह को राजी करने के लिए खूबसूरत खूबसूरत से खूबसूरत बना करके पढ़नी थी। आखिर दरमियान में फला के देखने की वजह से नमाज को क्यों संवारा उसने? यहां पर इखलास खत्म हो रहा है, इखलास जा रहा, यह है शिर्क खफी। तो बड़ा खतरनाक मसला है, अमल जाए हो जाता है। अमल क्या हो जाता है? अमल जाए हो जाता है। वो जो बड़ा वाला शिर्क है ना, शिर्क अकबर, उस शिर्क से तो सारे अमल जाए हो जाते हैं। लेकिन रियाकारी जहां जहां आती है, दुनिया तलबी, शोहरत तलबी, नामो नमू, तारीफ, सताइश, इससे वो अमल बर्बाद हो जाता है जिसमें यह बात पाई जाती है। पहले वाला नहीं बर्बाद होगा, बाद वाला नहीं बर्बाद होगा, लेकिन जहां जहां यह पाया जाएगा वो अमल बर्बाद कर देगा, उस अमल को बर्बाद कर देगा। मेरे भाइयों, अल्लाह के नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, आपने फरमाया कयामत के दिन अल्लाह तबारक व तआला अव्वलीन आखिरीन का हिसाब किताब लेगा, सबसे पूछताछ करेगा, उनके अमल का मुहासबा करेगा। उस वक्त जब जजा और बदला देने का वक्त आएगा तो ये रियाकार भी आएंगे। हम दिया दिखावा करने वाले, शोहरत तलबी और दुनिया तलबी वगैरह वगैरह, इखलास के खिलाफ जो भी काम है, ऐसे लोग भी आएंगे। अल्लाह तबारक व तआला कहेगा मा लकुम इंदी जजा, बंदो तुम्हारे लिए तो हमारे पास कोई बदला है, तुम्हारे लिए हमारे पास कोई बदला नहीं है। ओंदुरू, जाओ देखो, जिनके लिए तुम इबादत किया करते थे, नेक अमल किया करते थे, हल तजिदूना इंदहुम जजा, अगर वहां तुम्हें बदला मिलता है तो वहीं से बदला ले लो। तुमने मेरे लिए किया नहीं, तुम्हारे लिए मेरे पास बदला नहीं। तुमने मेरे लिए अमल किया होता, खालिस किया होता, मिलावट नहीं होती, तो तुम्हें पूरा भरपूर बदला दिया जाता। लेकिन तुमने मेरे लिए किया और मेरे साथ किसी और को भी शरीक कर दिया, किसी भी चीज को, किसी भी शख्स को, किसी को दिखाना सुनाना वगैरह। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह फरमाएगा जाओ वहां, अगर तुम्हें बदला मिलता है तो बदला ले लो। अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि मन समा समा अल्लाह बिही, मन रा रा अल्लाह बिही, जो दिखावे के लिए दुनिया में काम करेगा उसे अल्लाह पूरी दुनिया के सामने, यानी आखिरत में सारी इंसानियत के सामने रुस्वा कर देगा, जलील कर देगा। ये देखो ये बंदा दिखाने के लिए काम करता है, ये देखो अल्लाह को राजी करने, मुझे राजी करने के बजाय दुनिया के लिए, शोहरत के लिए, तारीफ के लिए काम किया करता था। वमन रा रा अल्लाह बिही, और जो रियाकाराना काम करता था अल्लाह तबारक व तआला उसे दुनिया में दिखा देगा। मेरे भाई, बहरहाल ये चंद बातें थी रियाकारी के सिलसिले में, खुलूस के सिलसिले में बहुत सारी बातें मौजूद हैं। बस अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला हमें और आपको इखलास की तौफीक अता फरमाए, अमल के अंदर, एक एक अमल के अंदर अल्लाह हमें इखलास की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला हमें कम सही लेकिन इखलास के साथ करने की तौफीक अता फरमाए। हम 1000 न खर्च करें, 1 रुपया खर्च करें, अल्लाह के साथ अल्लाह की रिजा के लिए खर्च करें, ताकि अल्लाह तबारक व तआला हमें उसका दुनिया में आखिरत में बदला अता फरमाए। आमीन रब्बिल आलमीन। अल्लाह ताला हमें रिया से, नमूद से, दिखावे से, शोहरत से, चर्चे से, किसी भी तरह की इखलास को जाय करने वाली, या उसके अजर को, उसके सवाब को मलिया मेट करने वाली चीज को अल्लाह तबारक व तआला हमें करने से बचने की तौफीक अता फरमाए। आमीन रब्बिल आलमीन। व सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व बारक अला नबीना मुहम्मद व अला आलिही व सहबिही अजमईन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।